Good morning, all dear students. So, in this session, I am going to discuss about you the different type of shorting techniques. उनमें से कुछ shorting technique जो है जो divide and conquer approach पे based है ना, कुछ shorting technique है जो divide and conquer पे based नहीं है. So, ultimately इनमें क्या difference है, we'll discuss that particular point as well as किस type की questions examination में आ सकते हैं, we'll discuss that thing also. एंड एक हमारा टॉपिक था स्टासिस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, जो हम लोग कल डिस्कस कर रहे थे, तो वो हमारा बाकी था. तो विल डिस्कस दैट स्टासिस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन आल्सो. सो बिफोर स्टार्टिंग दिस पर्टिकुलर सेशन, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल इंट्रोड्यूस माई सेल्फ अंकुश अकलेचा, हैविंग अ मोर देन 10 ईयर ऑफ अ गेट टीचिंग एक्सपीरियंस. आई थॉट मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स इन माई करियर. द सब्जेक्ट टेकन बाई मी ऑन दिस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म इज Design and analysis of algorithm, database management system, digital logic, theory of computation, as well as compiler design. All of you can use my code, that is ANKS10, to get 10% off on Unacademy Plus subscription. There are many advantages over the Plus, like live classes are there, crash courses are there, weekly tests are there, doubt solving sessions are there. All the sessions are available with English as well as Hindi tutor. Rank booster sessions are also there. If you want to go with iconic subscription, you will get all the advantages of Plus. और उसी के साथ में आप लोगों को मिलता है पर्सनल कोच दैट गिव्स यू वन टू वन गाइडेंस ऑन योर प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी. स्टडी प्लानर इज देयर, स्टडी बूस्टर सेशंस आर देयर, पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस इज देयर, एज वेल एज स्टडी मटेरियल दैट कंसिस्ट्स स्पेशलाइज्ड नोट्स एंड प्रैक्टिस सेट्स. ऑल ऑफ यू कैन यूज माई कोड दैट इज ANKS10 टू गेट 10% ऑफ ओवर दिस. एंड देर आर डिफरेंट फॉर्मेट लाइक 12 मंथ, 18 मंथ एंड 24 मंथ. तो सिंपली आप कोड यूज करके 10% का डिस्काउंट ले सकते हैं. इफ यू वांट टू गो विद द आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, यू कैन यूज द सेम कोड टू गेट 10% ऑफ विद आइकॉनिक आल्सो. सिंपली यूज कोड ANKS10 टू गेट नेविगेट स्कॉलरशिप दैट इज ऑन टूडे 11 AM. सो आज 11 AM पे आप लोग का टेस्ट है, तो आप इस टेस्ट को जरूर दीजिएगा यूजिंग द कोड ANKS10. And 10,000 practice questions, special class is going on Unacademy application. It is absolutely free. So all of you should attend that test also. And simply use the code to unlock the series. One more announcement. Next Sunday, that means on 30th of May, there is an Unacademy Combat. Or Combat jo hai wo 11 AM ko hone wala hai. 60-minute ka test hai. Total 20 questions are there. Use my code for the enrollment. अगर नहीं किया है तो उसमें जल्दी से enrollment कर लीजिए. And if your rank is from 1 to 3, then you will get 100% scholarship. 4 to 10 पे 75% off मिलेगा. 11 to 50, 50% off is there. In 51 to 100, you will get 25% off. All of you follow me on unacademy.com. अगर आप लोगों ने अभी तक फॉलो नहीं किया है, then follow me on unacademy, ताकि जितनी भी special classes हैं जो कि unacademy के learning app पे होती है, you can access each and every special class. Currently, TUC is going on that particular special class. It is absolutely free. And to unlock this class, also use my code ANKS10. So already कुछ sessions हो चुके हैं, आप वो sessions भी देख सकते हैं code को use करके, unlock करके. And upcoming sessions के आपको timely notification भी आ जाएंगे. Okay, so now the last session में हम लोग जो discuss कर रहे थे, that is about the stasis matrix multiplication. पहले हम इसको discuss कर लेते हैं. And after doing that, हम start करेंगे shorting. So see here, here what we can say, straightforward method for matrix multiplication. अगर हम matrix multiplication के लिए basic method की बात करें, तो basic method हम लोग simply क्या कह सकते हैं? Suppose we have two matrices. The first matrix is m cross n matrix. Then second matrix should be n cross k, whatever. So ultimately we can say that कि first matrix में जो number of columns है, that should be equal to the number of row of the second matrix. Then we can do the multiplication between them. इन दोनों के बीच में हम लोग क्या कर सकते हैं? मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं. नाउ सी हियर, सपोज इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द स्क्वायर मैट्रिक्स, दैट मींस द लार्जेस्ट मैट्रिक्स एन क्रॉस एन साइज, एंड वी नीड टू मल्टीप्लाई दिस टू मैट्रिसेस. सो जो स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच होती है, जो नॉर्मली आप लोगों ने मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन का अगर कॉलेज लाइफ में भी अगर आपने प्रोग्राम बनाया होगा, so what we are saying ki there are three loops. The first loop is I, second loop is j, and the third loop is k. Okay, simply hum log kya karte hain, a of I k hai na, so that I represent the row index, that k represent the column index, this k represent the row index for the b, and j represent the column index. Okay,
आफ्टर डूइंग द मल्टीप्लीकेशन, जब हम मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो जो हमें रिजल्ट मिलेगा दैट रिजल्ट इज एन क्रॉस एन मैट्रिक्स। ओके, या फिर अगर हम बात करें कि वी हैव अ पी क्रॉस क्यू मैट्रिक्स और इसका मल्टीप्लाई हम क्यू क्रॉस आर मैट्रिक्स में कर रहे हैं, सो द रिजल्टेंट मैट्रिक्स ऑर्डर इज सिंपली पी क्रॉस आर। सो पी क्रॉस आर ऑर्डर का मैट्रिक्स हम लोग को मिलता है। ठीक है, अब देखिए ये तो नॉर्मल मल्टीप्लीकेशन है, सिंपली आप ये प्रोग्राम को, ये कोड को रन करेंगे, आपका मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा, है ना। जो मल्टीप्लीकेशन का वे होता है, इट इज द सिंपलेस्ट वे जो हम नॉर्मली डेली लाइफ में भी जो मल्टीप्लीकेशन मैथमेटिक्स में करते हैं, ये वो ही मल्टीप्लीकेशन का इम्प्लीमेंटेशन है। यू कैन सी द बेसिक मल्टीप्लीकेशन इज जस्ट लाइक दैट। सपोज आई एम हैविंग अ 1 2 3 4, 1 1 2 2, लाइक दिस। ओके, सो इफ आई नीड टू मल्टीप्लाई दिस टू मैट्राइसेस, देन सिंपली व्हाट वी कैन से, फर्स्ट रो ऑफ मैट्रिक्स ए वी नीड टू मल्टीप्लाई दैट विद द फर्स्ट रो ऑफ दिस, फर्स्ट कॉलम ऑफ दिस। सो इट इज 1 क्रॉस 1 प्लस 2 क्रॉस 2, जो रिजल्ट आएगा दैट वुड बी द फर्स्ट एलिमेंट। नाउ फर्स्ट रो का सेकेंड कॉलम में अगर आप मल्टीप्लाई करते हो इज अगेन 1 क्रॉस 1 प्लस 2 क्रॉस 2, दैट वुड बी द सेकेंड एलिमेंट। नाउ वी नीड टू मल्टीप्लाई 3 क्रॉस 4 हियर, सो इट्स 3 क्रॉस 1 प्लस 4 क्रॉस 2, दैट वुड बी द अनादर, एंड 3 क्रॉस 1 प्लस 4 क्रॉस 2, दैट इज द अनादर एलिमेंट। सो दैट वुड बी योर रिजल्ट। तो ये आप लोगों का क्या आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, दैट वुड बी द रिजल्टेंट मैट्रिक्स। नाउ हियर इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द कॉम्प्लेक्सिटी, कि अगर हम ये मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं, सो हाउ मच टाइम रिक्वायर्ड फॉर दिस। सो कैन एनी वन टेल मी कि अगर ये कोड है और आपको बोला जाता है कि वॉट वुड बी द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ दैट कोड, सो कैन यू आइडेंटिफाई, कैन यू प्रेडिक्ट कि वॉट वुड बी द कॉम्प्लेक्सिटी फॉर दिस। ऑल ऑफ यू रिप्लाई इन चैट कि क्या इसका कॉम्प्लेक्सिटी हो सकता है, वॉट इज द कॉम्प्लेक्सिटी फॉर दिस, टेल मी एनी वन। i0 i<+n i++, j0 j<+n j++, k0 k<+n k++। सो कैन वी से दैट कि हियर ऑल द लूप्स आर इंडिपेंडेंट, जितने भी लूप है ऑल लूप्स आर इंडिपेंडेंट। फर्स्ट लूप एग्जीक्यूटेड एन टाइम्स, सेकेंड लूप एग्जीक्यूटेड एन टाइम्स, एंड थर्ड लूप एग्जीक्यूटेड एन टाइम्स। वी नीड टू सिंपली डू द मल्टीप्लीकेशन बिटवीन देम, सो टोटल एग्जीक्यूशन टाइम बिकम, टोटल एग्जीक्यूशन टाइम बिकम एन क्यू। सो टोटल एग्जीक्यूशन टाइम बिकम एन क्यू, गॉट इट। सो एन क्यूब इज योर कॉम्प्लेक्सिटी। हियर इज द नेस्टिंग ऑफ अ लूप, फोर लूप की नेस्टिंग हो रही है। सो नेस्टिंग में हम लोग क्या करते हैं, अगर लूप के बीच में डिपेंडेंसी नहीं होती है तो तीनों लूप का जो कॉम्प्लेक्सिटी होता है वी कैन डायरेक्टली मल्टीप्लाई देम, सो इट बिकम एन क्यूब। ओके, सो योर आंसर इज थीटा एन क्यूब। सो थीटा एन क्यूब इज योर आंसर, गॉट इट। नाउ सी हियर, नाउ सी, ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच था, दैट इज द सिंपली अ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच। तो स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच पे जो आपका रिजल्ट है इट बिकम थीटा एन क्यूब। बट इफ यू आर टॉकिंग अबाउट, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच, देन वी नीड टू चेक दैट कि क्या अगर हम स्टासिस मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन या डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच को हम लोग यूज करते हैं तो कहीं ना कहीं क्या हम मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन की कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस कर सकते हैं। इफ यस देन हाउ, एंड इफ नो देन वाई, है ना। सो विल सी दैट थिंग। नाउ सी हियर, डिवाइड एंड कॉन्कर, डिवाइड एंड कॉन्कर मैथड। देखिए सबसे पहले हम लोग डिवाइड एंड कॉन्कर मैथड देखते हैं कि किस तरीके से वर्क करता है, एंड हाउ स्टासिस मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन इज डिफर फ्रॉम द डिवाइड एंड कॉन्कर, है ना। सो डिवाइड एंड कॉन्कर से कैसे डिफरेंट है, विल डिस्कस दैट पॉइंट ऑल्सो। सो सी, डिवाइड एंड कॉन्कर द फर्स्ट थिंग इज दैट कि इन विच वॉट वी आर डूइंग, वी हैव अ मैट्रिक्स, अगर हमारे पास मैट्रिक्स है सो हम इस मैट्रिक्स को क्या कहते हैं, वी नीड टू डिवाइड दैट मैट्रिक्स इनटू द सब मैट्रिक्स। तो मैट्रिक्स को सब मैट्रिक्स में, सब मैट्रिक्स में वी नीड टू डिवाइड मैट्रिक्स इनटू द सब मैट्रिक्स, एंड दिस सब मैट्रिक्स इज फर्दर डिवाइडेड इनटू द सब सब मैट्रिक्स, दैट मींस इन द स्मॉलेस्ट मैट्रिक्स। ये डिवीजन कब तक करना है, जब तक कि हमें स्मॉलेस्ट वन नहीं मिल जाता, अंटिल वी गॉट अ स्मॉलेस्ट, है ना। तो जैसे ही हमें सबसे स्मॉलेस्ट मैट्रिक्स मिल जाएगा, ठीक है, सो व्हाट वी आर डूइंग, हम उन स्मॉलेस्ट मैट्रिक्स के को सॉल्व करेंगे और उन रिजल्ट्स को मर्ज करके बिग प्रॉब्लम का रिजल्ट आइडेंटिफाई करेंगे। दैट मींस सिंपली सिंपली हियर वी नीड टू डू द ऑपरेशन, जैसा कि हम लोग ऑपरेशन डिवाइड एंड कॉन्कर में करते हैं, बिग प्रॉब्लम को सब प्रॉब्लम में डिवाइड करना है, सब प्रॉब्लम को फर्दर सब प्रॉब्लम में डिवाइड करना है, अंटिल वी गॉट अ स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम। डियर, सेशन इज ऑलरेडी स्टार्टेड बेटा, आप लोगों को अगर नहीं है तो रिफ्रेश करिए,
सेशन आपको दिखेगा। ओके, नाउ सी, नाउ सी हियर हाउ वी कैन डू दैट, है ना, किस तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं। नाउ यू कैन सी इफ यू हैव वन मैट्रिक्स हुज ऑर्डर इज एन क्रॉस है एंड वी हैव अनदर मैट्रिक्स हुज ऑर्डर इज एन क्रॉस है, वी नीड टू मल्टीप्लाई दिस टू मैट्रिसेस। तो सबसे पहले डिवाइडिंग कॉन्कर अप्रोच क्या कहता है, इफ यू हैव एन क्रॉस एन मैट्रिक्स देन डिवाइड दैट मैट्रिक्स इनटू एन बाय टू क्रॉस एन बाय टू, सो वी नीड टू डिवाइड दैट मैट्रिक्स इनटू एन बाय टू क्रॉस एन बाय टू। ओके, सो एन बाय टू क्रॉस एन बाय टू, एन बाय टू क्रॉस एन बाय टू। ओके, एंड वी नीड टू फर्दर डिवाइड दैट इनटू दी एन बाय फोर क्रॉस एन बाय फोर, एंड वी नीड टू डू दैट, एंड वी नीड टू डू दैट डिवीजन, हमें ये डिवीजन करना है। कब तक हम डिवीजन करना है, एंटिल वी गॉट द स्मॉलेस्ट लाइक टू क्रॉस टू, जब तक हम टू क्रॉस टू तक नहीं पहुंच जाते, ठीक है, सो हम इसको डिवाइड करना चाहेंगे। सो एन बाय एन क्रॉस एन इज नीड टू डिवाइड इन टू एन बाई टू क्रॉस एन बाई टू, फिर एन बाई फोर क्रॉस एन बाई फोर अंटिल वी गॉट अ टू क्रॉस टू। ओके, सो यहाँ पे हम टू क्रॉस टू को हम बोलते हैं स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट मैट्रिक्स स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम। ओके, अब यू शुड रिमेंबर वन पॉइंट कि अगर सपोज हमारे पास एन क्रॉस एन मैट्रिक्स है, ठीक है, सो दैट एन शुड बी इन अ पावर ऑफ टू, शुड बी इन पावर ऑफ टू। That means what? If we have a 8 cross 8 matrix, so we can divide that 8 cross 8 matrix into the 4 cross 4, and 4 cross 4 is again divided into 2 cross 2. But suppose you have a 3 cross 3 matrix, then here we can't division like that ki 1.5 cross 1.5 ka matrix to bana nahi sakte, theek hai? So that's why we are saying that ki whatever we have a matrix, jo bhi hamare paas matrix hona chahiye, it should be in a order n cross n ke order mein wo matrix hamari honi chahiye, and that n should be in a power of 2. अब सपोज टू बी वी हैव अ मैट्रिक्स 3 क्रॉस 3 एंड वी नीड टू मल्टीप्लाई दिस टू मैट्राइसेस। ओके, सो एंड आई नीड टू यूज अ डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच, मुझे डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच को यूज करना है। सो हाउ वी कैन डू, हाउ वी कैन अप्लाई डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच टू सॉल्व 3 क्रॉस 3 मैट्रिक्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट टू डू, यू नीड टू कन्वर्ट दैट मैट्रिक्स इनटू द नियरेस्ट 2 टू द पावर मैट्रिक्स। तो हम कह सकते हैं कि इसको हम 4 क्रॉस 4 में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैन वी चेंज 3 क्रॉस 3 मैट्रिक्स टू 4 क्रॉस 4, यस और नो? कैन वी चेंज 3 क्रॉस 3 मैट्रिक्स टू 4 क्रॉस 4, यस और नो? और इफ यस देन हाउ वी कैन चेंज, इफ यस देन हाउ वी कैन चेंज। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि जो हमारा 3 क्रॉस 3 का मैट्रिक्स था, इफ आई नीड टू चेंज दैट टू द 4 क्रॉस 4, सो हम क्या करेंगे, एक रो को 0 पुट कर देंगे, एक कॉलम को 0 पुट कर देंगे, इज दिस लाइक दैट। सो नाउ माय मैट्रिक्स इज कन्वर्टेड इनटू द 4 क्रॉस 4, तो मेरा मैट्रिक्स किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, 4 क्रॉस 4 में। एंड नाउ हियर आई कैन अप्लाई डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच। तो मैं यहां पे अब इसको सिंपली क्या कर सकता हूं, डिवाइड कर सकता हूं। सो वी शुड गो लाइक दिस, सो वी शुड गो लाइक दिस, इफ एनी ऑड ऑड ऑर्डर मैट्रिक्स देन यू शुड चेंज इनटू द 2 टू द पावर फॉर्मेट मैट्रिक्स एंड यू कैन अप्लाई डिवाइड एंड कॉन्कर। अब हमने ये तो देख लिया कि चलिए हम अप्लाई कर सकते हैं, बट नाउ हाउ वी कैन अप्लाई, कैसे अप्लाई। So see the point, suppose we have a 4 cross 4 matrix. Now see, suppose you have an element 1, 2, 3, 4. Like suppose 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. That is the 4 cross 4, 11, 12. And one more is there, 13, 14, 15, 16. That is 4 cross 4 matrix. Suppose I am having another 4 cross 4 matrix, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 3, like this. That is another 4 cross 4 matrix.
अब देखिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, वाई हम 2x2 मैट्रिक्स 1x1 में भी देखिए प्रॉब्लम को सब प्रॉब्लम में डिवाइड करना है, हम कब तक करते हैं, आइदर वी गॉट अ 2x2 मैट्रिक्स, 1x1 मैट्रिक्स भी हमें मिलेगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, हम 1x1 तक भी जा सकते हैं, बट 2x2 मैट्रिक्स को सॉल्व करने में जो टाइम लगता है इट इज अ कॉन्स्टेंट टाइम, तो कॉन्स्टेंट कंप्यूटेशन टाइम तक अगर हम लोग पहुंच गए ठीक है, सो फिर उससे आगे फर्दर डिवाइड करने की जरूरत नहीं होती है, तो 2x2 को इसलिए हम लोग सब प्रॉब्लम या स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम ट्रीट करके और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए सो 4x4 की एक प्रॉब्लम है हमारी है ना, सो इस मैट्रिक्स को हमें 2x2 में डिवाइड करना है, सो हाउ वी कैन डू दैट थिंग, सो इन दैट कंडीशन हम लोग यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, इसको 2x2 में ब्रेक करेंगे, तो टेल मी कि अगर हम एक 4x4 मैट्रिक्स को 2x2 मैट्रिक्स में डिवाइड करते हैं देन हाउ मेनी 2x2 मैट्रिसेस आर देयर, कैन वी से दैट इफ वी आर डिवाइडिंग दैट 4x4 मैट्रिक्स टू 2x2 मैट्रिक्स देन देयर इज अ 4 2x2 मैट्रिक्स इज देयर, सिमिलरली आई नीड टू डिवाइड दैट लाइक दिस, सो अगेन देयर इज अ 4 2x2 मैट्रिक्स इज देयर, टू फोर 2x2 मैट्रिक्स, ओके नाउ सी हियर Here what we are assuming that key, that is a now is not an element, it is a matrix A11, this is a matrix A12, this is a matrix A13 and that would be the matrix A14, okay, that is the matrix B11, this is matrix B12, this is matrix B21 and this is matrix B22, okay, अगर 8x8 मैट्रिक्स होता और हम उसे डिवाइड करते, सो ईच 8x8 मैट्रिक्स कंटेंट 4 4x4 मैट्रिक्स एंड वी नीड टू फर्दर डिवाइड एवरी 4x4 मैट्रिक्स टू 2x2 मैट्रिक्स, ओके तो ये डिवीजन इस तरीके से होगा, सो अगर आप 8x8 मैट्रिक्स आपके पास है सो इट डिवाइडेड इनटू 4 4x4 मैट्रिक्स एंड दिस 4x4 मैट्रिक्स वी नीड टू डिवाइडेड इनटू 4 2x2 मैट्रिक्स लाइक दिस, सो टोटल 16 2x2 मैट्रिक्स इज देयर लाइक दैट, ओके चलिए सो अब हमें यहां पे क्या करना है, A11, A12, इसको हम A21 लिख सकते हैं अगर और इसे A22 लिख लेते हैं ठीक है, नाउ सी सिंपली वी वांट टू आइडेंटिफाई रिजल्ट C11, C11 क्या होगा, सो फर्स्ट रो इज मल्टीप्लाइड बाय द फर्स्ट कॉलम, सो फर्स्ट रो में नाउ यू हैव अ मैट्रिक्स, सो मल्टीप्लाई A11 विद B11 प्लस A12 विद B21, C12 हमें निकालना है, सो फर्स्ट रो विथ सेकेंड कॉलम लाइक A12 मल्टीप्लाई बाय B12 एंड लाइक दिस, नाउ C21 हमें फाइंड आउट करना है, तो सेकेंड रो दैट मीन्स A21 मल्टीप्लाई बाय B11 प्लस A22 मल्टीप्लाई बाय B21, नाउ वी नीड टू आइडेंटिफाई C22, सो इट इज सिंपली A21 मल्टीप्लाई बाय B21 B12 B12 एंड A22 मल्टीप्लाई बाय B22, तो जैसे 2x2 मैट्रिक्स मल्टीप्लाई होता था उसी तरीके से हमने इसका यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म किया, नाउ यू कैन सी हियर, नाउ हियर ईच ईच रिजल्ट इज 2x2 मैट्रिक्स, ईच रिजल्ट इज 2x2 मैट्रिक्स, तब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स होगा आपका सी, उसमें C11 इज अ 2x2 मैट्रिक्स, उसको इस लोकेशन पे पुट कर दो, C12 इज अनदर मैट्रिक्स पुट हियर, C21 इज अनदर मैट्रिक्स एंड C22 इज अनदर मैट्रिक्स लाइक, सो यू सिंपली मर्ज देम देन फाइनल आंसर इज 4x4, सो फाइनल आंसर इज 4x4 इज जस्ट लाइक दैट, तो दैट इज द अप्रोच टू डू दैट थिंग है ना, तो ये एक सिंपली आपका अप्रोच हुआ इस ऑपरेशन को, इस टास्क को परफॉर्म करने का, क्लियर, नाउ सी हियर, अब अगर हम लोग इसके कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें कि ये जो डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच है, इस डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच का कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, सो सपोज टू बी द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज Tn, सो व्हाट वी आर डूइंग, कैन वी से दैट हियर वी आर डिवाइडिंग अवर प्रॉब्लम इनटू द सब प्रॉब्लम, दैट मींस अवर प्रॉब्लम इज Tn एंड दैट Tn इज टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ प्रॉब्लम इज Tn, और हम इसको डिवाइड किस में कर रहे हैं, Tn बाय 2 में, वी आर डिवाइडिंग दैट प्रॉब्लम इनटू द Tn बाय 2, सो प्रॉब्लम टी एन इज डिवाइडेड इन टू टी एन बाई टू, क्लियर है,
नाउ टेल मी कि हाउ मेनी सब प्रॉब्लम्स आते हैं. जब हम एक प्रॉब्लम को डिवाइड कर रहे हैं, यू कैन सी हियर आई एम डिवाइडिंग माय प्रॉब्लम इनटू दी सब प्रॉब्लम, तो मुझे कितनी सब प्रॉब्लम्स मिल रही है, हाउ मेनी सब प्रॉब्लम्स आते हैं. टेल मी हाउ मेनी सब प्रॉब्लम्स आते हैं. व्हेन आई एम डिवाइडिंग माय प्रॉब्लम इनटू दी सब प्रॉब्लम, हाउ मेनी सब प्रॉब्लम्स आते हैं. यू कैन सी दैट इज द मैट्रिक्स ए. अब मैट्रिक्स ए जो है, इसको जब आपने डिवाइड किया सो यू गॉट अ फोर सब प्रॉब्लम्स. मैट्रिक्स बी को जब आपने डिवाइड किया यू गॉट अ फोर सब प्रॉब्लम. दैट मीन्स टोटल सब प्रॉब्लम्स आर एट. दैट मीन्स टी एन इज डिवाइडेड इंटू एट टी एन बाई एट. सब प्रॉब्लम्स में डिवीजन हो रहा है. चाहे कोई मैट्रिक्स हो, टी एन 8x8 मैट्रिक्स होगा तो आपको 8 4x4 मैट्रिक्स मिलेंगे. 16x16 का मैट्रिक्स है एंड इफ यू वॉन्ट टू डिवाइड दैट देन यू विल गेट 8 8x8 मैट्रिक्स. सो सिमिलरली टोटल नंबर ऑफ मैट्राइसेस इज 8. सो टी एन इज इक्वल टू 8 टी एन बाई 2. प्लस हियर वी नीड टू राइट अ कॉस्ट. सो दिस कॉस्ट इज फॉर द कंप्यूटेशन, है ना. कंप्यूटेशन दैट मीन्स की हाउ मच ऑपरेशंस वी नीड टू परफॉर्म. सो यू कैन सी हियर वी नीड टू कंप्यूट C11, C12, C21 एंड C22. ये फोर वैल्यूज हमें कंप्यूट करनी है. वी नीड टू कंप्यूट दिस फोर वैल्यूज. ओके, सो आई नीड टू कंप्यूट दिस वन एंड दिस वन फॉर एवरी सब प्रॉब्लम. हर सब प्रॉब्लम के लिए मुझे ये कंप्यूटेशन करना है, ठीक है. सो हाउ मच कंप्यूटेशन वी नीड टू डू, सो कैन वी से दैट कि हेयर वी नीड टू डू फोर कंप्यूटेशन. We need to do this one, this one, this one. We need to do four computation. अब ultimately अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, you can see here, our problem is divided into the sub problem and sub problem is divided into the further sub problem. So ये four computation करना है. You need to, you can see here कि हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, multiplication perform कर रहे हैं इस matrix और इस matrix के बीच में, ठीक है. So जो computation हमारा होगा वो total number of elements कितने हैं, how many total number of elements आता है. So can we say that the number of elements is 16? सो वी नीड टू डू द ऑपरेशन ओवर द 16 एलिमेंट्स, क्योंकि वी नीड टू डू दैट फोर कंप्यूटेशन. एंड फॉर ईच, फॉर C11 है ना, या फॉर C22, नंबर ऑफ एलिमेंट्स आर फोर. फॉर ईच कंप्यूटेशन देर आर फोर एलिमेंट. दैट मीन्स वी नीड टू डू कंप्यूटेशन ओवर द 16 एलिमेंट एंड वी कैन से दैट इट इज 4 स्क्वायर. और इन टर्म्स ऑफ ऑर्डर वी कैन से दैट इट इज एन स्क्वायर. सो प्लस एन स्क्वायर हियर, प्लस एन स्क्वायर हियर. ओके, so that is our recurrence relation. We need to divide our problem into the sub problem and total 8 sub problems are there, okay, plus the cost for n. so for a specific value of n, how many computation we need to do ya kitne elements ke liye hame operation perform karna hai, then it is simply n square. so plus n square is there. ab aap log yahan pe dekhenge ki iska jo tn hoga 8 tn by 2 plus n square. So you can apply master's method n to the power log base b a, compare with n square. This is greater, then your complexity is still theta n cube. Now you can see कि हमने जो straight forward approach था, you can see here that straight forward approach gives you a complexity theta n cube. हमने divide and conquer किया, big problem को sub problem में divide किया, sub problem को further sub problems में divide किया. एक रिकर्सिव रिलेशन भी हमने बनाया, बट कॉम्प्लेक्सिटी में कोई चेंजेस नहीं आया. कॉम्प्लेक्सिटी इज स्टिल सेम, स्टिल सेम. ओके, सो फिर यहां पे हमने क्या किया कि डिवाइड एंड कॉन्कर के लॉजिक से हम लोग कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करके और एन क्यूब से कम लेके नहीं आ पाए, वो फिर भी एन क्यूब ही है, ठीक है. सो फिर स्टासिस मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन एक न्यू एल्गोरिथम इंट्रोड्यूस किया. इट इज ऑल्सो काइंड ऑफ डिवाइड एंड कॉन्कर. वहां पे भी डिवाइड एंड कॉन्कर स्ट्रेटेजीज को ही यूज किया गया है, लेकिन उससे कॉम्प्लेक्सिटी रिड्यूस हो गई. ओके, आई एम कंप्यूटेशन कॉन्स्टेंट बेटा इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि आपको जब इनपुट मिलेगा वो एन क्रॉस एन के फॉर्मेट में मिलेगा. अगर इनपुट 2x2 या 4x4 के फॉर्मेट में मिलेगा तो वी कैन से दैट कि वी नीड टू डू द 16 कंप्यूटेशन. तो 16 इज अ कांस्टेंट नंबर. बट अगर क्वेश्चन इज इन द फॉर्म ऑफ एन क्रॉस एन, देन फिर वहां पे 16 कंप्यूटेशन नहीं लगेंगे. फिर वहां पे कंप्यूटेशन आपको कितना करना पड़ेगा, एन क्रॉस एन करना पड़ेगा. सो दैट्स ओके. देखिए सिंपल सा, आप कोई भी रिकरेंस रिलेशन है वो दो पैरामीटर्स पे डिपेंड करता है. फर्स्ट पैरामीटर इज व्हाट, कि जो आपका प्रॉब्लम है वो जो टी एन है, इट इज डिवाइडेड इनटू हाउ मेनी टी एन बाय टू. तो हमने देखा कि ईच ईच मैट्रिक्स
each matrix is divided into 4 n by 2 cross n by 2. So this is divided into 4 n cross by n by 2, और ये भी n by 2 cross n by 2 4 में डिवाइड हो रहा है. सो टोटल डिवीजन इज 8 प्लस सिंपली वी नीड टू डू द कंप्यूटेशन. तो जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स है उसमें टोटल एलिमेंट्स कितने आ रहे हैं, 16 एलिमेंट्स आ रहे हैं. या फिर n क्रॉस n है तो कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं, n स्क्वायर एलिमेंट्स आ रहे हैं. सो वी नीड टू डू कंप्यूटेशन फॉर n स्क्वायर एलिमेंट. ओके, सो ये रिकरेंस रिलेशन आपका सिंपल बन गया. अब देखिए स्टारसेस ने क्या किया, स्टारसेस मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन ने क्या किया, इसने फॉर्मूले इसको चेंज किया. जो फॉर्मूले कंप्यूटेशन जो हमारे फॉर्मूले थे उन फॉर्मूले में थोड़ा सा चेंजेस किया और चेंजेस करके आपको रिजल्ट आइडेंटिफाई करवाया. सो सी हियर अगेन दिस एग्जांपल इज फॉर 2 क्रॉस 2 मैट्रिक्स एक्स एंड वाई. ओके, सो दिस इज 2 क्रॉस 2 एंड दिस इज 2 क्रॉस 2. नाउ यू कैन सी हियर, हियर वी नीड टू कंप्यूट दिस 7, 1 2 3 4 5 6 एंड 7. दिस 7 कंप्यूटेशन यू कैन सी दैट दिस इज द 7 7 रिकर्सिव कॉल. इनको हम 7 रिकर्सिव कॉल भी कह सकते हैं. इफ वी हैव अ लार्जर साइज मैट्रिक्स देन वी नीड टू डिवाइड अवर प्रॉब्लम इनटू द सब प्रॉब्लम. तो सब प्रॉब्लम डिवीजन तो हमें वहां पे करना ही होगा, लेकिन हमें एट द प्लेस ऑफ 8 वी नीड टू कॉल दिस 7. सो हमें इन 7 को कॉल करना है, इन 7 कंप्यूटेशन को कॉल करना है. ठीक है, सो somehow we can say that ki jo tn hai, now that tn is divided into 7 tn by 2, we need to do this 7 computation. So 8 ki place pe ab number of computation kitne ho gaye, 7 ho gaye. But plus number of elements mein koi changes nahi aaya, still the number of elements are n square. Still the number of elements are n square, kyunki element to utne hi rehne wale hain na. So final result mein jo number of element rahenge wo n square rahenge. That means you need to do the computation for that. So that would be your recurrence relation Tn equal to 7 Tn by 2 plus n square. Now here n to the power log base b 7 compared with n square. This is greater. So now here your complexity is n to the power 2.81. So ye kitna ho gaya, 2.81 ho gaya. So 3 se reduce ho ke it is 2.81. To bahut zyada reduce nahi kar paye, n cube complexity nahi hai, but now it is 2.81. अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारे फॉर्मूले हैं, ठीक है, इन फॉर्मूले के थ्रू हम लोग जाते हैं तो रिजल्ट हम जो कंप्यूट करते हैं. सी है, सपोज यू हैव अ मैट्रिक्स ए दैट कंसिस्ट वैल्यू 1 2 1 3 एंड सपोज आई एम हैविंग अनदर मैट्रिक्स बी दैट कंसिस्ट वैल्यू 2 1 1 2 लाइक दिस. ओके, सिंपली इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करके जो रिजल्ट आएगा वो क्या होगा. So you can see 2 plus 2, it become 4, 5, 5 here, and 7 there. That would be your result. And a normal matrix multiplication से ये result आ रहा है. Starsense हमें क्या कह रहा है? लेकिन ये जो computation है 4, 5, 5, 7. इसका कंप्यूटेशन करने में जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगा इट बिकम एन क्यूब, है ना. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द एन क्रॉस एन मैट्रिक्स, ये तो कांस्टेंट है, बट एन क्रॉस एन मैट्रिक्स के लिए अगर हम ये ऑपरेशन करते हैं देन वी रिक्वायर टाइम दैट इज एन क्यूब. नाउ एट द प्लेस ऑफ दैट आप क्या करें, एम वन का वैल्यू कंप्यूट करें. हाउ वी कैन कंप्यूट द वैल्यू ऑफ एम वन, तो यू कैन सी हियर द एलिमेंट नेम इज लाइक ए बी सी डी ई एफ जी एच. यू नीड टू डू दैट ऑपरेशन, देन यू नीड टू कंप्यूट एम टू एम थ्री एम फोर एम फाइव एम सिक्स एम सेवन. ये 7 रिकर्सिव कंप्यूटेशन किए, देन यू नीड टू मेक द आई जे के एल. व्हाट इज आई जे के एल, देन दे आर सिंपली द एलिमेंट ऑफ रिजल्टेंट मैट्रिक्स, दैट इज रिजल्ट. सो एक्स एंड वाई का मल्टीप्लीकेशन हो रहा है और हमें रिजल्ट क्या मिल रहा है, जेड मिल रहा है. सो आई जे के एल हाउ वी कैन फाइंड, सो वी नीड टू मेक सम एडिशन सब्ट्रैक्शन बिटवीन द रिकर्सिव कॉल्स एंड विल गेट द फाइनल आंसर. And we'll get the final answer. Now you should remember, कभी भी आपको question exam में ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि we have two matrices, what is answer with the help of Starsense matrix multiplication. Previous 25 years में जो question आया है, तो question is on the basis of कि what is the recursive relation, second what is the time complexity. ये दो questions basically पूछे गए. But if question is on the formula कि what would be the formula, then you need to remember the formula. Otherwise आपको यहाँ पे क्वेश्चन जो है
वो कॉम्प्लेक्सिटी और व्हाट इज द रिकरेंस रिलेशन एंड स्टासिस मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन से क्या चेंजेस आया, इन 3 पॉइंट्स पे आपको एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाएगा। नाउ सी हियर, अगर हम एक वेरिफिकेशन करके देखना चाहते हैं कि सर रिजल्ट हम फाइनली क्या आ रहा है, चेक करना चाहते हैं, सो यू कैन डू दैट थिंग। सो सिंपली दिस इज ए बी सी डी ई एफ जी एच। सो ए प्लस सी, 1 प्लस 1 इट इज 2, मल्टीप्लाई बाय ई प्लस एफ इट इज 3, 2 into 3 इज हाउ मच, इज 6। नाउ बी प्लस डी इज 5, मल्टीप्लाई बाय जी प्लस एच 3, इट बिकम 15। नाउ सी ए माइनस डी, ए माइनस डी दैट मीन्स इट इज माइनस 2, मल्टीप्लाई ई प्लस एच इज 4। नाउ एम 4 ए, ए इज वॉट, 1, 1 मल्टीप्लीकेशन दिस बिकम माइनस 8। एफ माइनस एच इज माइनस 1, इज माइनस 1। नाउ सी प्लस डी इज 4, मल्टीप्लाई बाय ई इज 2, इट बिकम 8। नाउ यू कैन सी ए प्लस बी, ए प्लस बी इज 3, मल्टीप्लाई बाय एच इज 2, इट बिकम 6। नाउ व्हाट इज डी, सो डी इज 3, मल्टीप्लाई बाय जी माइनस ई इज माइनस 1, इट बिकम माइनस 3। ओके, नाउ यू नीड टू कंप्यूट द वैल्यू ऑफ आई, देन एम 2 हाउ मच इट इज, इट बिकम 15, प्लस एम 3 इज माइनस 8, माइनस एम 6 इज माइनस 6, माइनस एम 7 इज प्लस माइनस 3, लाइक दिस। ओके, सो सिंपली यू कैन सी हियर ऑन कैलकुलेटिंग दैट यू विल गेट आंसर दैट इज 4। सो दिस इज आई, यू कैन सी आई इज 4। नाउ एम 4 प्लस एम 6, एम 4 इज माइनस 1 प्लस एम 6 इज 6, इट बिकम 5। यू कैन सी जे इज 5, दैट इज योर जे। फॉर के एम 5 प्लस एम 7 इट इज 8, प्लस माइनस 3 इट बिकम 5। सो यू कैन सी के इज 5। नाउ एम 1 इज 6, माइनस एम 3 इज माइनस 8, माइनस एम 4 इज माइनस 1, माइनस एम 5 इज 8। ऑन कंप्यूटेशन यू कैन सी इट इज 7 एंड दैट इज एल। ओके, सो ये सिंपली आप वेरीफाई कर सकते हैं, बट हालांकि क्वेश्चन अगर आता है तो यू कैन डू द योर ट्रेडिशनल अप्रोच, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच है, समहाउ इट इज इजी टू डू कंप्यूटेशन। ओके, फॉर्मूला डेरिवेशन, सो बेटा ये तो स्टारसेंस ने एक एल्गोरिथम दिया था, दैट एल्गोरिथम बट इट इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर द गेट। सो उस एल्गोरिथम के बेसिस पे हम लोग इन कंप्यूटेशन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो नो नीड टू रिमेम्बर दिस फॉर्मूला, जैसे याद रखने की वैसे कोई जरूरत यहाँ पे है नहीं, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो बेटा आपसे सिर्फ जो एनालिसिस अगर हम प्रीवियस एग्जाम्स को करें, सो वी कैन से दैट कि व्हाट इज द रिकरेंस रिलेशन। मैंने क्यों फॉर्मूले बताया, बिकॉज आई नीड टू एक्सप्लेन कि हाउ दिस रिकरेंस रिलेशन कम्स एंड व्हाट इज द कॉम्प्लेक्सिटी, दैट दैट 2 पॉइंट इज इम्पॉर्टेंट। ओके, बाकी फॉर्मूला बेसिस क्वेश्चन तो अगर आता है और फाइनली रिजल्ट आपसे पूछा जाता है तो यू कैन डायरेक्टली कंप्यूट दैट। ओके, सो एज सच नो रिक्वायरमेंट। यू शुड रिमेंबर दिस 3 पॉइंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड मैथड, देन इट बिकम थीटा एन क्यूब और अबीगो एन क्यूब, डिवाइड एंड कॉन्कर स्टिल द सेम, दैट वुड बी द रिकरेंस रिलेशन, एंड स्टारसेंस मैट्रिक्स इज एन टू द पावर 2.81 एंड दैट वुड बी द रिकरेंस रिलेशन। सो दिस आर द इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अबाउट द मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन। सो दैट इज योर इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, यू शुड रिमेंबर दिस 3। नाउ द नेक्स्ट इज शॉर्टिंग टेक्निक्स। ठीक है, सो सिंपली अगर हमें कुछ नंबर्स दिए हुए, वी हैव अ एन नंबर्स एंड वी नीड टू अरेंज द फॉलोइंग नंबर इन सम स्पेसिफिक काइंड ऑफ ऑर्डर, है ना, कुछ स्पेसिफिक ऑर्डर में हम उन नंबर्स को क्या करना चाहते हैं, अरेंज करना चाहते हैं। सो देर आर अ डिफरेंट टेक्निक्स, है ना, बहुत सारी टेक्निक्स यहाँ पे हो सकती है, देर आर अ डिफरेंट टेक्निक।
like bubble short selection, insertion, quick merge, heap, है ना, radix short is also there. So some techniques are a comparison based sorting technique and some techniques are there that is a counting based sorting technique. So कंपैरिजन बेस्ड शॉर्टिंग टेक्निक्स की अगर हम बात करें तो इफ वी आर परफॉर्मिंग शॉर्टिंग ऑन द बेसिस ऑफ कंपैरिजन बिटवीन द नंबर्स, नंबर्स के बीच में कंपैरिजन करके अगर हम लोग परफॉर्म करते हैं तो उनको हम कंपैरिजन बेस्ड शॉर्टिंग टेक्निक कहते हैं. आउट ऑफ दिस ऑल जो आपका क्विक शॉर्ट है एंड जो मर्ज शॉर्ट है दे आर बेस्ड ऑन अ डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच. सो दे बोथ आर जो है ये किस पे बेस्ड है, डिवाइड एंड कॉन्कर अप्रोच के ऊपर बेस्ड है. ठीक है, सो हम सारी शॉर्टिंग टेक्निक्स को डिस्कस करेंगे एंड विल चेक कि हाउ क्विक शॉर्ट एंड मर्ज शॉर्ट इज डिफरेंट फ्रॉम अदर ऑल एंड क्या उनमें ऐसा अलग किया. सो विल डिस्कस ईच एंड एवरीथिंग हियर और किस टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में बन सकते हैं, विल डिस्कस दैट पॉइंट ऑल्सो कि इस टाइप से पैटर्न होगा तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में आ सकता है. ठीक है, सो विल स्टार्ट. सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं द फर्स्ट दैट इज बबल शॉर्ट. सो सी हियर हाउ बबल शॉट एल्गोरिथम विल वर्क. बबल शॉट एल्गोरिथम किस तरीके से वर्क करता है, तो सपोज टू बी वी हैव अ सर्टेन कीज लाइक 25, 15, 3, 22 एंड 17 ना, वी हैव अ सर्टेन कीज और इन कीज के करस्पॉन्डिंग हम लोग देखेंगे कि 25, 15, 3, 22 एंड 17 ये जो कीज है इन कीज को हमें अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में. नाउ शॉर्टिंग मे बी इन असेंडिंग ऑर्डर मे बी इन डिसेंडिंग ऑर्डर. सो वॉट एवर वी आर डूइंग इन असेंडिंग ऑर्डर इफ यू वॉन्ट टू चेंज दैट इन टू द डिसेंडिंग तो लॉजिक रिवर्स हो जाएगा, है ना. बाकी आप शॉर्टिंग किसी में भी कर सकते हो, डिफॉल्ट हम लोग असेंडिंग ऑर्डर ही लेके चलते हैं. सो इफ वी आर डूइंग शॉर्टिंग इन असेंडिंग ऑर्डर देन सी हाउ वी कैन डू दैट थिंग. सपोज वी हैव अ की 15, 25, 15, 3, 22 एंड 17. ओके, सो बबल शॉर्ट एल्गोरिथम सेज दैट. देखिए पहले एल्गोरिथम का जो वर्किंग नेचर है वो क्या है. सो फर्स्ट पोजीशन पे जो एलिमेंट है उसको सेकंड पोजीशन एलिमेंट से हम लोग क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं. इफ द फर्स्ट एलिमेंट इज लार्जर देन द सेकंड एलिमेंट देन वी नीड टू डू द सॉर्टिंग. सो सपोज इट इज ए जीरो एंड दिस इज ए वन. सो इफ ए जीरो इज ग्रेटर देन ए वन देन यू नीड टू डू द स्वैप. सो यहाँ पे एक स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म होगा. आफ्टर डूइंग दैट स्वैप दैट इज 15, 25, 3, 22 एंड 17. ओके, नाउ सी है, नाउ द सेकेंड पोजिशन एलिमेंट इज कंपेयर विद द थर्ड पोजिशन एलिमेंट. इफ इट इज ग्रेटर देन यू नीड टू डू द स्वैप. सो इट बिकम 15, 3, 25, 22, 17. Now we need to repeat the same operation. Now we need to compare this element with the next element. Again we need to do the swap. If larger then swap, if no larger then no swap. So 15, 3, 22, 25 and 17. Now again you can see this element compared with the next one. If greater then you need to do the swap. So you have a 15, 3, 22, 17, and 25. So we can say that that would be the pass one. That means that it is a steep one, first pass. After doing that, okay, we can see that the largest element of this particular array is at its actual location. So jo largest element hai, wo uski actual location pe aa chuka hai. And your list now consists the remaining n minus 1 elements. Remaining n minus 1 element. Now we know that कि ये जो बबल शॉर्ट है इट इज अ कंपैरिजन बेस्ड शॉर्टिंग टेक्निक. सो टेल मी कि पास वन में नंबर ऑफ कंपैरिजन कितने हुए, व्हाट इज द नंबर ऑफ कंपैरिजन इन पास वन. सो टेल मी व्हाट इज द नंबर ऑफ कंपैरिजन इन पास वन. यू कैन सी दैट फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ. टोटल फोर कंपेरिजन आर देयर इन पास वन एंड अवर लार्जेस्ट एलिमेंट एट इट्स एक्चुअल लोकेशन. सो टोटल फाइव एलिमेंट थे तो फोर कंपेरिजन लगे. अगर मैं इसी क्वेश्चन को एन के लिए लेके जाता हूं देन द नंबर ऑफ कंपेरिजन इन पास वन इज एन माइनस वन. सो एन माइनस वन कंपेरिजन रिक्वायर्ड. इफ आई नीड टू रिपीट, नाउ आई नीड टू रिपीट द सेम ऑपरेशन, आई नीड टू रिपीट द सेम ऑपरेशन
for the remaining n minus one element. So remaining n minus one element के लिए हमें सेम ऑपरेशन परफॉर्म करना है. सो लाइक 15 3 22 17. सो यू हैव अ 15 3 22 17. नाउ 25 एट योर फिक्स लोकेशन, सो नो नीड टू डू एनीथिंग ओवर दिस. नाउ विल स्टार्ट द पास टू सेकेंड पास. हियर यू कैन सी दैट 15 इज कंपेयर विद 3. इफ लार्जर देन स्वैप, यस देयर इज अ स्वैप. सो 3 15 22 17. ओके, दिस इज द फिक्स्ड एलिमेंट, सो नो नीड टू डू एनीथिंग ओवर दिस. नाउ दिस एलिमेंट इज कंपेयर विद दैट वन, बट हियर वी कैन सी इट इज नॉट लार्जर, सो नो स्वैप इज देयर. नो स्वैप इज देयर. ओके, सो यू कैन सी हियर इट इज 3 15 22 17 and 25 is exactly like this. Now compare this with that. So we require a swapping. 3 15 17 22 25. Now you can see here, stop here because last element se compare karne ki zarurat nahi, wo already shorted hai. So after doing that, now two element at their actual location and your list consists now remaining n minus two elements. Okay, so we can see that in pass 2, number of comparisons is n minus 2. So second pass mein number of comparisons aapke kitne hue, n minus 2 hai. So if we are talking about the total comparison, so you need to repeat this step. आपको सेम स्टेप रिपीट करते जानी, मतलब फर्स्ट पास में n माइनस वन कंपेरिजन, देन n माइनस टू कंपेरिजन, देन n माइनस थ्री कंपेरिजन, देन यू नीड टू गो अप टू द लास्ट वन वन कंपेरिजन लाइक दैट. तो सारे एलिमेंट उनकी फिक्स लोकेशन पे आ जाएंगे. सो वी नीड टू रिपीट द पासिस. ओके, सो n माइनस वन से लगा के वन तक, सो टोटल नंबर ऑफ पासिस. सो वी कैन से दैट इट इज सिंपली इज लाइक वन प्लस टू प्लस थ्री अप टू n माइनस वन. So sum of first n minus 1 element, it become n n minus 1 by 2. How much it is? It is theta n square. So theta n square, that is your complexity. So theta n square is your complexity. That is the complexity of bubble sort algorithm. Okay? अब देखिए, अगर आपसे कोई भी पूछता है कि what is the total number of comparison, है ना, total number of comparison is fixed. Total comparison is fixed. If you have an n element, then the number of comparisons are n n minus 1 by 2. So, इसमें सिर्फ आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि if we have this keys, then what is the number of comparison? है ना, is a numeric question. Complexity तो हमें clear हो गई कि n square है. Number of comparison अगर पूछता है, then you can simply use the direct formula n n minus 1 by 2, and it become 5 into 4 by 2, it become 10. 10 comparisons are there. Okay. So total number of comparisons are 10. Audio video is clear or not? You should check it once again. If there's any issue, then tell me. See here. So that would be the first point. Okay, ye pehla point hai. अब सेकेंड पॉइंट वी कैन सी हियर कि इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द नंबर ऑफ स्वैप ऑपरेशन, अगर हम स्वैप ऑपरेशन की बात करें तो नंबर ऑफ स्वैप ऑपरेशन जरूरी नहीं है कि एन एन माइनस वन बाई टू होंगे. यू कैन सी हियर इन फर्स्ट पास फॉर एवरी कंपेरिजन वी नीड टू डू द स्वैप. सो फर्स्ट पास में हर कंपेरिजन पे हमें स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म करना पड़ रहा है, ठीक है. बट फॉर द सेकेंड पास, फॉर द सम we need to do the swap, and for some comparison we do not need to do any swap. देखिए यहाँ पे कोई भी swap नहीं लग रहा है. So somehow we can say that कि number of swap operations जो होंगे वो अलग हो सकते हैं. It is not equal to the number of comparison. Maximum it is equal to the number of comparison, but it may be less than the number of comparison. है तो number of comparison से वो less हो सकते हैं. So देखिए, अगर आपसे question पूछा जाता है कि what is the number of swap operations या total number of swap operations कितने लगेंगे, टोटल स्वैप ऑपरेशन, सो सी टोटल स्वैप ऑपरेशंस कैसे हम कैलकुलेट करेंगे. तो इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द असेंडिंग
order, and now we need to arrange the element in ascending order. So for the ascending order, how we can calculate the total swap operation? So ek tarika to ye hua ki aap jitne bhi element hai, you need to do the number of passes and simply count the values, but it take too much time, hai na? Ki hum pura bubble sort algorithm apply karke sare pass ko solve karenge aur result nikalenge, then it take too much time. We can go with other approach CN. There is keys, and corresponding to that key there is a swap. Keys are 25, 15, 3, 22, and 17. Now see, we need to calculate the number of swap corresponding to 25 ki corresponding kitne swap honge. So simply you need to do one thing, just check that how many keys are less than the 25 after that particular key. 25 ke baad kitni keys hai jinki value 25 se less hai. So can we say that all keys are less than 25? All keys are less than 25. So we need to do the four swap for the 25. So four swap operation 25 ke liye lage. Now we need to check how many swap operation for the key 15. So just check that how many keys less than this 15 se less kitna hai. So we have only a single key that is less than 15, that is 3 only. So we need to do only one swap here. Now check how many keys are there that is less than 3 after 3. So no one, zero swap is there. Check how many keys that is less than 22 after 22. How many keys that is less than 22 after 22? 1. So we need to do one swap here. And how many keys that is less than 17 after 17? No keys there. So simply 0 is there. Okay. So here you should remember the total swap operations required is 6. 4 swap operation for 25, 1 swap operation for 15, and 1 swap operation for 22. So you require total addition karenge, addition between them, then you will get answer 6. So 6 swap operations required. So that is the simplest way to do or to find the number of swap. So is tarike se aap total swap perform kar sakte or identify kar sakte. That is for the ascending. Theek hai? If we are talking about the descending order, agar mujhe in keys ko jo arrange karna hai, output jo chahiye mujhe, if I want my output like that, 25, 22, 17, 15 and 3, that means I need my output in descending order. Then total swap in descending. You have a keys 25, 15, 3, 22, 17. Okay. And here's the swap. Now you need to check how many keys are there after 25 that is greater than 25. So you can see there is no key that is greater than 25. Now you need to check greater. Greater check karna hai aapko. So 0. How many keys after 15 that is greater than 15? You can see 22 and 17. So you should put 2 here. How many keys that is greater than 3? Then how many swap is there? 2. For 22, 0. For 17, it is 0. So simply, total, you need to take addition between them. It become 4. So that 4 is your answer. Okay. There is no changes in total number of comparison. No changes in total number of comparison. It is still n n minus 1 by 2. Your answer is 10. No changes in number of comparisons. Okay. It is n n minus 1 by 2. It's still your answer is 10.
Now see, yeah. One point that suppose you have a keys, suppose you have a keys like one, two, three, four, five. ओके एंड वी नीड टू अरेंज द एलिमेंट इन असेंडिंग ऑर्डर. सो हमें इन एलिमेंट्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है. चलिए सो वन टू थ्री फोर फाइव कंपेयर फर्स्ट विद द सेकंड नो स्वैप. देन यू नीड टू कंपेयर सेकंड विद थर्ड नो स्वैप. देन यू नीड टू कंपेयर थ्री विद फोर नो स्वैप. देन यू कंपेयर फोर विद फाइव नो स्वैप. And can we say that after first pass, your string is like that 1, 2, 3, 4, and there is a 5, and 5 it fixed location. And your list consists remaining n minus 1 elements. आप देखिए जो बेसिक आपका बबल शॉट एल्गोरिथम है, जो जनरल बबल शॉट एल्गोरिथम आपका है, जो बेसिक बबल शॉट एल्गोरिथम आपका है, वो सारे पासेस कवर करता है. That means for the basic bubble shot algorithm, in all the cases where complexity is n square, ठीक है? So either you have a best case, you have a worst case, or you have a average case. In all cases where complexity is theta n square, but if we are doing some changes in the algorithm, but if we are doing some changes in the algorithm, we can reduce that best case complexity. Now we can reduce that best case complexity. We can reduce that. How we can reduce? How we can reduce? To simply assume that, can we say that ki if in first pass no swap operation, that means all elements are already in ascending order. Then stop algorithm. So we can stop the algorithm. So if in first pass there is a no swap operation, then all elements we can say that they all are in a already in ascending order. Then we can stop the algorithm. No need to perform the further passes. So, आगे के पास परफॉर्म करने की आपको यहाँ पे बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है? सो वी कैन से दैट कि वी कैन रिड्यूस दैट. सो इन दैट कंडीशन नंबर ऑफ कंपैरिजंस कितने हुए? सो वी कैन से दैट ओनली एन माइनस वन कंपैरिजंस आर देयर. एन माइनस वन कंपैरिजन एंड वी कैन सी दैट दैट बिकम थीटा एन ओनली. सो दैट इज योर आंसर. दैट इज योर आंसर. ओके. सो अगर आपसे बबल शॉट एल्गोरिथम के बारे में पूछा जाता है तो यू शुड रिमेम्बर वन पॉइंट कि बबल शॉट एल्गोरिथम बेस्ट केस वर्स्ट केस एवरेज केस तीनों केसेस सेम कॉम्प्लेक्सिटी देते हैं. बट इफ यू आर डूइंग सम चेंजेस इन अ ट्रेडिशनल या इन अ बेसिक बबल शॉट एल्गोरिथम एंड व्हाट इज द चेंज चेंज इज सिंपली कि इफ इफ इन फर्स्ट पास देर इज नो स्वैप देन नो नीड टू परफॉर्म द फर्दर पासिस. यू कैन स्टॉप योर एल्गोरिथम हियर. सो इन दैट कंडीशन वी कैन से दैट वी कैन रिड्यूस दैट कॉम्प्लेक्सिटी अप टू थीटा एन इन बेस्ट केस. बट इन वर्स्ट केस और एवरेज केस इट इज स्टिल सेम दैट इज थीटा एन स्क्वायर. सो बाकी दोनों केसेस में वो सेम रहने वाली है. इफ समवन वांट टू आस्क कि व्हाट इज द रिकर्सिव रिलेशन फॉर दिस. सो यू कैन सी हियर यू हैव एन एलिमेंट लाइक 25 15 17 3 11 4 लाइक दिस. यू नो you have different elements, 16 elements are, 6 elements या n elements आते हैं, ठीक है? So हम लोग क्या कर रहे हैं? First of all, in first pass में हम number of comparisons कितने कर रहे हैं? n minus one comparisons कर रहे हैं. And after doing that, one element at its fixed location, एक element उसकी fixed location पे आ जाएगा. And remaining list consists n minus one elements. So can we say that कि we need to repeat the same algorithm for this n minus one element? वो ही काम हमें n minus one element के लिए करना है. So can we say that जो tn है, that tn
is called T of n minus 1. So Tn is a time complexity to compute the shorting of n elements. So we need to, हमने फर्स्ट पास में एक एलिमेंट को फिक्स पोजीशन पे भेजा और जो लिस्ट है वो n माइनस 1 में डिवाइड हो गई. अब फर्स्ट पास में मतलब n की स्पेसिफिक वैल्यू के लिए जो कॉस्ट लगी वो कितनी लगी. सो यू कैन सी हियर कि हियर वी नीड टू डू n माइनस 1 कंपैरिजंस. दैट इज द कंप्यूटेशनल टाइम. सो कॉस्ट इज n माइनस 1. फॉर द स्पेसिफिक वैल्यू ऑफ n यू नीड टू डू द n माइनस 1 कंपैरिजन. जब n माइनस 1 एलिमेंट के लिए कॉल होगा तो इट बिकम n माइनस 2 एंड सो ऑन. ये ग्रेजुअली क्या होगा, डिक्रीज होता जाएगा. इन टर्म्स ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी जो कॉस्ट एन माइनस वन है यू कैन राइट दैट एन, है ना. सो माइनस वन इज अ कॉन्स्टेंट, यू कैन इग्नोर दिस. और जब आप इस रिकर्सिव रिलेशन को सॉल्व करके कॉम्प्लेक्सिटी कंप्यूट करोगे तो इट बिकम थीटा एन स्क्वायर. इट इज थीटा एन स्क्वायर. ओके नाउ सी हियर, देर इज अ वन मोर कॉन्सेप्ट. लाइक जो सूरज पूछ रहा है कि व्हाट इज अबाउट द इन प्लेस एंड आउट प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक. इन प्लेस आउट प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक, देखिए द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द इन प्लेस शॉर्टिंग एंड आउट प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक इज सिंपली लाइक दैट कि इफ सी द क्वेश्चन इज अबाउट दी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हम लोग पढ़ चुके. इफ द डेटा स्पेस इज कॉन्स्टेंट फॉर एनी एल्गोरिथम देन इट इज इन प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक. एंड इफ इट इज नॉट कॉन्स्टेंट देन इट इज आउट प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक. एक पॉइंट आप ये ध्यान रख सकते हैं कि किसी भी एल्गोरिथम की जो डेटा स्पेस है अगर वो कांस्टेंट है तो इट इज इन प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक, एंड डेटा स्पेस कांस्टेंट नहीं है देन इट इज आउट प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक. अब देखिए डेटा स्पेस से हमें क्या मतलब निकलता है. सो इफ वी हैव एन एल्गोरिथम सो द आर्ग्यूमेंट दैट वी आर सेइंग दैट और वी आर एज्यूमिंग जो पहले से वो इनपुट स्पेस होती है. सो हम लोग कह सकते हैं कि जब भी हमें बबल शॉर्ट एल्गोरिथम अप्लाई करना है तो हम एक अरे ए जो लेंगे, ठीक है, इसको इस अरे ए को हम ऐसे आर्गुमेंट हम पास करेंगे लाइक दिस. ओके सो अब एल्गोरिथम के अंदर क्या हम कोई ऐसा डेटा क्रिएट कर रहे हैं, क्या हम कोई एक्स्ट्रा अरे क्रिएट कर रहे हैं, या वी आर डूइंग लाइक दैट कि हम इस अरे का कंटेंट किसी और अरे में कॉपी कर रहे हैं फिर वहां ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं और उस पे ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद हम वापस अरे ए में रिजल्ट स्टोर कर रहे हैं. नो इट इज नॉट लाइक दैट. व्हाट विल बी द ऑपरेशन वी आर परफॉर्मिंग दैट ऑपरेशन विद इन द सेम अरे. यू कैन सी हियर जो ऑपरेशन है वो सेम अरे में ही परफॉर्म हो रहा है, कोई एक्स्ट्रा स्पेस हम यूज नहीं कर रहे. वी आर यूजिंग सम एक्स्ट्रा स्पेस टू परफॉर्म स्वैपिंग, लाइक हम टेम्परेरी वेरिएबल लेंगे लेकिन दैट इज द कॉन्स्टेंट स्पेस. दैट इज द कॉन्स्टेंट स्पेस. सो हमें ऐसा नहीं करना है कि एन साइज का अरे को की शॉर्टिंग करने के लिए एक एक्स्ट्रा एन साइज के अरे की जरूरत है. इट्स नॉट लाइक दैट. सो सच टाइप ऑफ शॉर्टिंग टेक्निक इज कॉल्ड इन प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक एंड वी कैन से दैट बबल शॉर्ट इज इन प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक. ओके सो बबल शॉर्ट जो है आपका वो इन प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक होता है क्योंकि उसमें जो डेटा स्पेस होती है वो कॉन्स्टेंट होती है, हमें कोई एक्स्ट्रा डेटा या एक्स्ट्रा स्पेस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है. सो दैट इज द इन प्लेस शॉर्टिंग टेक्निक. यू शुड रिमेंबर दैट पॉइंट. ओके ओके नाउ गिव मी आंसर फॉर द फॉलोइंग क्वेश्चन. यहाँ पे नंबर ऑफ कंपैरिजंस भी बताइए एंड फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन नंबर ऑफ स्वैप्स कितने लगेंगे ये भी बताइए. सो फाइंड द टोटल नंबर ऑफ कंपैरिजंस एंड टोटल नंबर ऑफ स्वैप फॉर द फॉलोइंग एलिमेंट्स एंड गिव मी द आंसर फॉर द सेकेंड क्वेश्चन. व्हाट इज द मिनिमम मैक्सिमम नंबर ऑफ स्वैप ऑपरेशन रिक्वायर्ड टू शॉर्ट एन कीज यूजिंग बबल शॉर्ट. All of you try this. You need to arrange element in ascending order.
So can we say that number of comparison is simply nn minus 1 by 2? Number of swap you need to compute. For the recursive relation, we can say that it is simply tn t of n minus 1 plus n. See, number of swap चलिए, विल डू बोथ स्वैप फॉर असेंडिंग एज वेल एज स्वैप फॉर डिसेंडिंग. सो 17 से लेस वैल्यूज 1, 2, 3 एंड 4, लेस देन 7, 2, लेस देन 6, 1, लेस देन 12, 1, लेस देन 23, 1, लेस देन 5, 0. टोटल एडिशन बिकम 9. सो 9 इज योर आंसर. नाउ सी डिसेंडिंग, number of swap for the descending. So what we can say, number of swap for the descending, for 17 the greater for the 17 is 1, 7 se greater 2, 6 se greater 2, 12 se greater 1, 23 se greater 0 or se greater 0. So it becomes 6. 6 for descending. So number of swap is 9 and 6. Now, here the second question, what is the minimal and maximum number of swap required to short n keys? And this question is about the n keys. So it is not related to the question number 1. And it is about the n keys. So we can say that the minimum swap is 0 and the maximum swap is generalized is nn minus 1 by 2. Okay, so is a generalize for the question number 2, minimum number of swap, agar hum kahenge if element is already in ascending order and you need to do that in ascending, you need to change that in ascending, then your answer is 0. Koi bhi swap nahi karna padega aapko. Aur maximum jo swap karne padenge wo nn minus 1 by 2 swap karne padenge. And if question is specific for a particular keys, then ascending require 9 and descending require 6. चलिए, क्लियर इतना पॉइंट? ऑल ऑफ यू गॉट दिस? चलिए, सो यस, पीडीएफ में बेटा अभी आप लोगों को टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, प्रीवियस लेक्चर दिस वन एज वेल एज फॉर द दिस लेक्चर आल्सो. ओके, सो अभी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा. वन मोर थिंग इज दैट कि जो कल का क्लास होगा दैट इज फ्रॉम 9 एंड वो क्लास थोड़ा सा हम लोग लॉन्ग लेंगे, इट इज 9 to 11 और 11:30, है ना. तो कल का थोड़ा सा आप सभी माइंड सेटअप करके आइएगा, बिकॉज कल की क्लास में हम लोग जितनी शॉर्टिंग टेक्निक्स है विल फिनिश ऑल द शॉर्टिंग टेक्निक्स. तो हम कल के सेशन में सारी शॉर्टिंग टेक्निक्स को पढ़ने वाले हैं, ठीक है. सो कल जो आपका सेशन होगा दैट इज नियर अबाउट 2 और 3 आवर्स का सेशन होगा. सो 9 टू 11, 11:30 और अप टू 12.
सो ऑल ऑफ यू प्रिपेयर, अच्छा नाश्ता करके बैठना, ठीक है, क्लास के लिए. सो दैट इज अबाउट द टुडे सेशन. आई विल शेयर द पीडीएफ ऑफ दिस ऑन टेलीग्राम. वंस अगेन ऑल ऑफ यू फॉलो मी ऑन अनअकैडमी. अगर आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है सो अनअकैडमी पे जरूर फॉलो करिए. फॉलो करने से क्या बेनिफिट होगा, जितनी भी स्पेशल क्लासेस है यू कैन एक्सेस ईच एंड एवरी स्पेशल क्लास, और उनका टाइमली नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आ जाएगा. ओके, एंड दिस 30th of May देयर इज अ अनअकैडमी कॉम्बेट. सो इफ यू आर इन टॉप 3 देन यू विल गेट 100% स्कॉलरशिप. 4 to 10 पे 75% स्कॉलरशिप होगा. ओके, If you are in a rank 11 to 50, then 50% off, and 51 to 100, then you will get 25% off. So tomorrow, बेटा जो कल क्लास है आपका, that class tomorrow class timing is 9 AM to approximate, I assume that 11:30 AM. Okay. Now see. 30th को 60 मिनट का टेस्ट होने वाला है. 20 क्वेश्चंस आते हैं. यू कैन सिंपली यूज माय कोड दैट इज ANKS10 फॉर दिस टेस्ट. इफ यू वांट टू गो विद प्लस सब्सक्रिप्शन 12 18 एंड 24 मंथ प्लान इज देयर. यू कैन यूज माय कोड ANKS10 टू गेट 10% ऑफ. एंड इफ यू आर गो विद आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन 12 एंड 24 मंथ प्लान इज देयर. यू कैन यूज माय कोड दैट इज ANKS10 टू गेट 10% ऑफ हियर आल्सो. 19th of May से ऑलरेडी एक बैच स्टार्ट हो चुका है. इफ यू वांट टू ज्वाइन द प्लस देन यू शुड ज्वाइन दिस बैच. एंड विश्वदीप सर अभी करंटली COS पे ले रहे हैं, सो आप लोग उनका क्लास अटेंड करिए. एंड अनअकैडमी गेट CS चैनल अगर आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो इसको जरूर ज्वाइन करिए, बिकॉज यहाँ पे हर सेशन की लिंक आती है. यू कैन क्लिक ऑन द लिंक एंड कम टू द क्लास डायरेक्टली. थैंक यू गाइस. लाइक दिस सेशन. अगर सेशन लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करिए. शेयर विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो एंड सब्सक्राइब दिस चैनल टू. सो वंस अगेन थैंक.